हेलो फ्रेंड्स, आज हम जा रहे हैं दोखाने वाटरफॉल, जो कि नैनीताल अल्मोड़ा रोड पे है। ये नैनीताल से 48 किलोमीटर पड़ता है और अल्मोड़ा से 20 किलोमीटर पहले पड़ता है। इस वाटरफॉल के बारे में ज़्यादा लोगों को नहीं पता है और हमको भी नहीं पता था। हम लोग बिलसर जा रहे थे वाया अल्मोड़ा, तो रास्ते में राइट हैंड पे हमने एक बोर्ड देखा, दोखाने वाटरफॉल लिखा था, जो कि नैनीताल से करीब 45 किलोमीटर के आसपास पड़ा। तो हम ये राइट हैंड ऊपर चढ़ गए। ये करीब 1 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर की ऊपर की चढ़ाई थी। इसके ऊपर चढ़ने के बाद हमें लेफ़्ट हैंड पे एक कच्चा रास्ता नीचे उतर रहा था, जो कि ये जिस पे अभी हम जा रहे हैं, ये 2 किलोमीटर नीचे जाने के बाद दोखाने वाटरफॉल का एंट्रेंस गेट मिला। दोस्तों, हम उतरते टाइम की तो रिकॉर्डिंग नहीं कर पाए थे। जब ये वापस हम ऊपर अभी चढ़ रहे हैं तब की हमने ये रिकॉर्डिंग की है, ताकि ये रास्ता आप देख सकें कि कितना ख़राब रास्ता है। ये सामने एंट्रेंस गेट है दोखाने वाटरफॉल का। ये आपका टिकट काउंटर है। इसकी एंट्री टिकट आपकी 100 रुपीज़ पर पर्सन है। अब हम नीचे जा रहे हैं। यहाँ से 500-600 मीटर उतरने के बाद वाटरफॉल आएगा। देखिए, यहाँ से दिख रहा है कितना खूबसूरत नज़ारा है। कितना सुंदर वाटरफॉल है। और ये देखिए, ऊपर एक केव टाइप की दिख रही है। देखते हैं ऊपर चल के इसमें क्या है।